सोनभद्र पुलिस ने कफ सिरप तस्करी के सबसे बड़े मास्टरमाइंड को आखिरकार पकड़ ही लिया। कोलकाता से ट्रांजिट रिमांड पर लाए गए भोला प्रसाद जायसवाल से पुलिस अब लगातार पूछताछ कर रही है। भोला ड्रग माफिया सोहम जायसवाल का पिता है और यही वह शख्स है जो पूरे परिवार को लेकर थाईलैंड भागने की फिराक में था। लेकिन सोनभद्र पुलिस की पैनी नजर ने उसकी प्लानिंग को कोलकाता एयरपोर्ट पर ही ध्वस्त कर दिया। जांच में सामने आया कि भोला सिर्फ तस्कर नहीं बल्कि एक पूरा नेटवर्क चलाता था। रांची में एक गुप्त गोदाम जहां से कोडीन कफ सिरप की अवैध खेप देश भर में भेजी जाती थी।